our Honorable new MD and CEO, Shri CHSS Mallikarjuna Rao, our Executive Directors, Shri Yadvanshi Ji, Shri Prabhakar Ji, Shri Azad Ji, and the CVO, Shri Tyagi Ji, and all dear members of PNB Parivar. All of you are aware that Shri CHSS Mallikarjuna Rao has taken over as the MD and CEO of our great organization from 1st October. You also may be aware that having joined at Calcutta on 1st October, he came to our HO building yesterday and now he's among us. Friends, this atrium of our HO building has been witness to many events of great significance. Only 4 days back, we bade farewell to our beloved MD and CEO, Shri Mehta Ji, on his superannuation from this atrium only. And today is another great event for us, for the organization, that we are welcoming our new MD and CEO in this atrium. Now, I understand that you are eagerly waiting to listen to our new MD and CEO. But before that, I will request to welcome our MD and CEO. And as a representative from all the divisions of this bank, HO, I request Mr. Thomas, the Divisional Head of Inspection and Audit Division, to please come forward and present a sapling to our new MD and CEO. Thank you, sir. Before I request our new leader, I know you may be curious about the introduction about the new leader. So I will give a brief profile of Shri Rao. Shri CHSS Mallikarjuna Rao assumed the charge of Managing Director and CEO of Punjab National Bank on 1st October 2019. Prior to this appointment, Shri Rao has been serving as Managing Director and CEO of Allahabad Bank since 19 September 2018. Before this, he served as Executive Director of Syndicate Bank since 15 September 2016. Shri Rao has been a professional banker for over 34 years, having held position as General Manager and CFO in Oriental Bank of Commerce. He had also worked as Assistant Vice President in erstwhile Global Trust Bank before joining OBC. He started his career in 1985 as a probationary officer in Bank of Maharashtra. He has a vast exposure in credit, recovery, treasury, risk management, information technology, management information system, retail banking, marketing, publicity, and alternative delivery channels. The key assignments and highlights of his career are, in his career spanning over 3 decades, he has headed various branches covering rural, urban, and metro locations, as well as headed various verticals like IT, operations, cash management services, and has also been a core member of IT integration project for merger of 2 banks for 2 years. Shri Rao has had the distinction of serving as general manager in charge of various portfolios, visually, information technology, risk management, treasury and international banking, retail, marketing and publicity, chief financial officer, and alternate delivery channels. So this is the glorious profile which our new leader has to his credit. Friends, we all are aware that the banking industry is passing through a very crucial age. One of the biggest mega mergers of the industry is yet in the offing, and this has to be done at Punjab National Bank. I think destiny would have found no better leader than Shri Rao
who has had the experience, varied experience in banking, in different banks, in different geographies, in private sector banks and in public sector banks. And he has also got the experience of one merger in the past. I think we should welcome our new leader with a great round of applause as he is entrusted with this task of architecting the mega merger of Punjab National Bank, OBC and United Bank. With these words, on behalf of entire staff of Punjab National Bank, sir, we request you to please give your message for way ahead and your blessings. Thank you, sir. Good morning to all of you. At the outset, I would like to sincerely say that it is my privilege to head a wonderful institution like Punjab National Bank, which has got a checkered history in the economy of our country, in the political roadmap of our country, in the entire landscape of our country. It's a very important inflecting point at which we are passing through with respect to the public sector space. We can call it as a revolutionary decision taken by Government of India with respect to merger of 10 banks, making them 4 ultimately. There can be many questions as to why, and why only now, and why all 10. Probably, if we do not understand the historical background of public sector space, generally in the last 50 years since nationalization, more specifically in the last 1.5 decades, we would not be properly understanding as to why the reason or why the incident why the occasion has been chosen by Government of India for merging these banks. If we look back to our memory, recent memory, when the AQR was imposed by Reserve Bank of India in December 2015, and today we are there roughly 4th year after AQR, and we have seen the impact of AQR in all the public sector banks, whereupon the asset quality was reviewed to bring about the realistic status of the strength of the balance sheets. When we look at that and to understand the reasons, we realize that public sector banks have contributed heavily for the development of an economy, more importantly, in funding for the infrastructure projects. In those days, when the infrastructure funding happened, more importantly, between 2008 to 2012, the current level of easiness in terms of the single window was not available at that time. As a result, many of the projects, whether it is in road or energy or steel, were delayed because of certain compliances required, though the projects have started. As a result, projects got extended. Then there was an escalation in the cost of project, necessitating the banks to again fund because the project need to be completed. There were many such reasons which have contributed to stress in the segment. More importantly, whenever we are assessing a project which gets completed over a period of 10 years or 15 years, it is very difficult to assess accurately the cash flow. As a result, we take so many assumptions. Even the economic indicators in the country need to have a consistency over a period of time to ensure that the cash flow what you envisaged 15 years earlier should be holding good today as on today. The reason is, even if you look at the landscape of our country in terms of the political or economic landscape, we have not seen the consistency of policies over a period of 15 years. For every 5 years when the government has changed, the policies do change. The other dimension is, since the year 1993, when the globalization has taken place, our economy got intertwined with the global economy. As a result, if there is a stress elsewhere in the world, in various different countries, the stress is passed on to our country as well. In view of the same, there were many determining factors
which have influenced the economy of our country and the health of our country, and banks being integral part of the economy, we are the first industry to get impacted because of these issues. Now, how does it matter with respect to the number of banks? The another dimension is, in the last 1.5 decades, technology has completely overtaken the banking. Today you find that all the banking transactions are driven by the superiority and easiness of technology. Customer today requires the service at his doorstep without spending time to practically or physically visit the branch and undertake the transactions. So in the last 1.5 decades, we are also no exception. All the public sector banks have adopted technology and have tried, endeavored to provide the services to all the customers as effectively by creating an easiness in delivery of services. But in the process, we have also got a legacy of risks involved in the technology, whether we call it as a cyber security risk or otherwise. The other dimension is the cost of upgradation of technology has also become very high. When the cost of upgradation of technology has become very high, that too with the redundancy at a lower domain of only 2 years, it has become very difficult for the banks to adopt the latest technology time and again. This is another dimension which has been plaguing the public sector space, while the private sector was able to adapt and try to get the return on their investment in public sector space. Since we are extending mass banking services, it is not always feasible for us to get the return on our investment in terms of technology. The next, another dimension is, if you have seen in the last 10 to 20 years, the general integrity level in among the public has also gone down. When I say integrity level has gone down, I am not attributing to the individual or group-wise or geography-wise mentality. What I say is, when there are no checks and balances in the public life in earlier days, the tendency to infringe or tendency not to adhere to those guidelines was very less in those days. You can simply understand that on a heavy traffic road, if a policeman is not available, you can understand how chaos are created. And the quality of education and the other ingredients which embody a personality of a policeman, if you want to compare with the people who are trying to infringe the rules, very learned, a lot of people who have got wealth and knowledge, but still they do it. That is because in the absence of any control mechanism, the infringements have become many more in the last 1.5 to 2 decades, not only in the public life. If they happen in the public life, the same thing is applicable in the financial sector as well. As a result, we have seen many of incidents related to frauds. Whenever there is a laxity in the control, instead of using the word laxity in control, whenever there is a gap, जो कहते हैं ना पतली गली से निकलने की जो कोशिश करते हैं लोग, उस प्रकार की कोशिश करने वाले लोगों की संख्या पिछली 15 साल में बढ़ गई है, और वो केवल बैंकिंग क्षेत्र में नहीं, अन्य क्षेत्रों में भी ये दिखाई देती है आप लोगों को. सो दिस हैज ब्रॉट मोर नेसेसिटी एंड चैलेंज एट द लेवल ऑफ द मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन टू इम्पोज मोर एंड मोर कंडीशंस. इसके अलावा जब कोर बैंकिंग सॉल्यूशन बैंकिंग ने अपनाई है, कोर बैंकिंग सॉल्यूशन से पहले हमने वर्टिकल कंप्यूटरीकरण किया था. कंप्यूटरीकरण के अंतर्गत पार्शियल ब्रांच मैकेनाइजेशन और टोटल ब्रांच मैकेनाइजेशन. उससे पहले फिजिकली हम लेजर के माध्यम से बैंकिंग करते थे, और ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स को बैंक में ही आने की जरूरत पड़ती थी. डिजिटल के माध्यम से उन लोगों को बैंक में न आते हुए अपनी व्यवहार पूर्तता करने का स्कोप नहीं था, जिससे क्या होता था, पूरी तरफ ट्रांजैक्शन में अपनी काबू होती थी, कंट्रोल होती थी, और कोई भी ट्रांजैक्शन हम करते हैं तो वहाँ गलत होने की संभावना बिल्कुल नहीं था. और वाउचर पास करना, वाउचर में लिखना, और वाउचर साइन करने के बाद अधिकारी के पास आएंगे और वह साइन करेंगे, फिर लेजर में पोस्ट करेंगे, फिर उसके बाद कैश की वितरण होगी. ये पूरी प्रक्रिया अगर आप ध्यान में रखते हैं तो वहाँ कहीं भी आपको नज़र नहीं आती कि गलत होने की या फ्रॉड होने की.
बहुत रेयरली उसकी उस प्रकार की घटना घटती थी। कंप्यूटरीकरण होने के बाद हम फिजिकली लेजर में एंट्री देख के उससे कॉमन सेंसिकल अंडरस्टैंडिंग जो बैंकिंग में हम लेते हैं वो थोड़ा कम हो गया। दैट मीन्स आवर क्वोशेंट ऑफ इंटेलिजेंस इन टर्म्स ऑफ द कॉमन सेंसिकल बैंकिंग ऑल्सो हैज गॉन बैड इन दिस पार्ट ऑफ टाइम ड्यूरिंग दिस पीरियड। द मोर एंड मोर टेक्नोलॉजी वी हैव अडॉप्टेड, मोर एंड मोर कंप्यूटराइजेशन वी हैव डन, विच हैज रिजल्टेड इन लॉस ऑफ कॉमन सेंस इन बैंकिंग। कॉमन सेंस में ऐसा हुआ करता था, आदमी को जब देखते हैं हम उनके बारे में सुन लेते हैं बाहर, उसके बाद ही उसको कस्टमर बनाना या नहीं बनाना या फिर ऋण की सैंक्शन करना नहीं करना ये हम तय करते थे। आज वो सुविधा अपने पास नहीं है। हमें टेक्नोलॉजी के माध्यम से जितनी ड्यू डिलीजेंस करने की टूल्स अपने पास उपलब्ध रहेंगे उसके माध्यम से ही उन लोगों को हमें परखने पड़ेंगे, तभी हम निर्णय लेने की जरूरत पड़ती है। सो दिस इज अनदर डायमेंशन वेयर देयर इज अ रिक्वायरमेंट ऑफ यूजिंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन इंटेलिजेंस इन ऑर्डर टू इक्विप आवरसेल्व्स टू प्रॉपरली टेक केयर ऑफ और आइडेंटिफाइंग द ड्यू डिलीजेंस। सो इट इज अ वेरी बिग चैलेंज। नाउ यू लुक एट ऑल द गैमेट्स व्हिच आर पुट बिफोर यू, ये सभी नजर में रखते हुए अगर हमें अपने आप को और अपनी संस्था को सक्षम बनानी होंगे तो इसमें इन्वेस्ट करने की गुंजाइश बहुत ज्यादा है। टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करने होंगे और इसके साथ साथ केवल टेक्नोलॉजी के माध्यम से कोर बैंकिंग से केवल नहीं चलती, पिछली 15 साल में कोर बैंकिंग के साथ साथ अनेक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हमें इंप्लीमेंट करने की जरूरत पड़ी और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के माध्यम से भी जो कंपल्शन कंप्लेंस के रूप में आती है अर्ली वार्निंग सिग्नल के रिलेटेड या फ्रॉड रिस्क मैनेजमेंट के रिलेटेड या अन्य एप्लीकेशन यूज करते हुए बैंकिंग एरिया में व्यवहार जो करते हैं उसमें कहीं भी किसी ने भी कस्टमर ने एक्सप्लॉइट ना करें, एम्प्लॉय भी एक्सप्लॉइट ना करें ताकि संस्था को नुकसान पहुंचे, ये हमें कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। सो इफ यू लुक एट ऑल दीज एस्पेक्ट्स ऑफ चेंजेस विच हैव टेकन प्लेस इन द बैंकिंग इन द लास्ट 15 ईयर्स, इट बिकम्स रियली वेरी वेरी डिफिकल्ट फॉर ए स्मॉल बैंक टू अडॉप्ट टेक्नोलॉजी विच इज अवेलेबल लेटेस्ट बाय इन्वेस्टिंग ए लार्ज सम। That is where the necessity of creating bigger entities to take advantage of scale of operation and to take advantage of developing a capability internally to invest and update the institution in consideration of all these threats which are omnipresent today around us when we are undertaking the financial transactions in banking. Merger ke bare mein jab baat hoti hai, इसके बारे में पहला चर्चा तो आप लोग जानते हैं 1993 में भी हुई थी जब नरसिम्हन कमेटी रिकमेंडेशंस अपने पास आए थे। उस वक्त ये कहा गया था कि अपने देश के लिए जो इकॉनमी में बैंकिंग की ज़रूरत है वहाँ पर केवल 6 या 8 ब्रांचेस बैंक्स नेशनल कैरेक्टर के माध्यम से होंगे और कुछ 6 या 8 बैंक्स इंटरनेशनल कैरेक्टर के साथ होनी चाहिए। 93 से इसके बारे में चर्चा चलते आई है और दूसरी बार जब नरसिम्हन कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशंस दी है उसमें भी इसके बारे में जिक्र हुआ था मगर इम्प्लीमेंटेशन में कर नहीं पाए। आप इसके लिए कोई भी कारण समझिए, पॉलिटिकल विल ना हो या फिर जो स्थिति में गुजर रही थी बैंकिंग पिछले 5 या 6 साल में वो माहौल भी ठीक ना हो इस प्रकार के निर्णय लेने के लिए, कारण जो भी हो लेकिन यह निर्णय लेना बहुत जरूरी था केवल आज नहीं कई साल पहले। इसकी रिक्वायरमेंट यह है, अगर आप देखते हैं भारत को दुनिया में अभी फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी माने जाते हैं, भले ही पिछले 1 साल 1.5 साल में अपनी इकोनॉमी की जो जीडीपी ग्रोथ है थोड़ा सबड्यूड है, एक्सपेक्टेशन से थोड़ा कम है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की या फिर वर्ल्ड बैंक की जो अपनी एक्सपेक्टेशन से अपनी देश के प्रति जीडीपी ग्रोथ के लिए उसमें कम में चलते होंगे, मगर अगर आप रेट देखेंगे और किसी कंट्री से भी तुलना करेंगे दुनिया में तो अपनी जीडीपी ग्रोथ आज भी ज़्यादा ही है। और इसके साथ साथ जो एडवांटेज अपने देश में हैं, जो आप कहिए डेमोग्राफिक डिविडेंड होगा या फिर दूसरे कोई एडवांटेज जो अपने पास मिल रही है उसको ध्यान में रखते हुए अगले 30 साल में अपनी वर्टिकल देश के लिए जो उम्मीद है दुनिया में कि ये तीसरी नंबर या चौथी नंबर पर आएगी इकोनॉमीज में, जो डेवलपिंग या डेवलप्ड इकोनॉमीज में, when that is the future outlook for the country and when you have all these backgrounds behind you, there was no choice but to
declare mergers among the public sector space when we are having more than 18. These are the predicaments in front of the government. And in the recent times, if you have seen, when the banks were passing through tough times, it was the government being a dominant owner who has come out with the capital. Takriban 2,75,000 se jyada is budget mein jo declare kiya hua hai 70,000 crore, usse pahle itne amount already banking kshetra mein wo sarkar de chuki hai, central government. Aur jo 11 bank PCA ke antargat chal rahe the, unme bhi jinhone improvement dikhai hai, unko capital dete hue PCA se bahar nikali hai. तो ये पूरी भूमिका जो सरकार ने निभाई है, इसका जो उद्देश्य मेन ये है कि इकॉनमी में जो बैंकिंग क्षेत्र का इन्वॉल्वमेंट इतना ज़्यादा है, इसको किसी हालत में कम होने नहीं देना चाहिए. अगर सरकारी बैंक नहीं रहेंगे तो गवर्नमेंट की जो डेवलपमेंट इकॉनमी में नहीं हो पाएगा, इसमें तो कोई शक नहीं है. रीज़न क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट करने के लिए पब्लिक सेक्टर बैंक के अलावा और कोई आगे नहीं आ सकते हैं. क्योंकि प्रॉफिट मोटिव के साथ पब्लिक सेक्टर बैंक काम नहीं करती. प्रॉफिट तो होना चाहिए, लेकिन वही एक दृष्टिकोण नहीं है बिजनेस करने के लिए. अपने लिए सोशल बैंकिंग इज आल्सो वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स. आप 2014 में जो सरकार ने शुरुआत की थी जनधन योजना, उसके अंतर्गत आप आज अंदाज देख के देखिए, जो सरकारी क्षेत्र के बैंकों ने जितना प्रगति की है, अपनी पूरी देश की जो कैनवास है सिटीजन्स की, नागरिक की, उन कैनवास में जितने लोगों को बैंकिंग व्यवहार के जो दायरे हैं उसमें लाए हुए हैं, और आज उनके पास अगर इनकम जनरेट करने की कैपेबिलिटी बढ़ती है तो बैंकिंग का व्यवहार निश्चित रूप से आगे करते रहेंगे. बैंकिंग का व्यवहार करने की जो अनुभव है उनको आज मिली है, और ये क्षेत्र में उसको यूज़ करने की जो रिक्वायरमेंट है वो यही है कि अपनी आय बढ़े उनकी, दैट मीन्स इनकम. इफ दे जनरेट more and more income, they can do the transactions in banking more efficiently. They are getting used to that, and the government is also working hard to increase the income of all the vertical citizens of the country, whether they call doubling the farmers' income by 2022 or creating a 5 trillion economy by 2025 for our country. These are all the objectives of the government, which will hasten the process of developing the economy embedded with the involvement of the public sector banks. So this is one more dimension which has resulted in declaration of the amalgamation among banks. ये पूरी जानकारी मैं आपके साथ देने का उद्देश्य यही है कि ये कोई घटना ऐसे नहीं घटी है, कि it is not an accident, it is not a parochial decision, it is not a decision with only one dimensional thinking in the mind. It is in the interest of the country, it is in the interest of the entire public sector space, it is in the interest of every employee of all the public sector banks that the decision has been taken by the government of India. Now, as one of the biggest banks in the country, if you look at prior to amalgamation, even prior to amalgamation of Bank of Baroda, if you look at PNB is second only to State Bank of India. And even after amalgamations, PNB will remain to be second only to State Bank of India in terms of the business. That means the role of Punjab National Bank is very critical in the country's banking space. State Bank of India is its own entity which has been there as separately. So when you look at the national banking space, it is always looked at the other banks, other public sector banks other than SBI, in which case PNB becomes a leader in this space, and people, that means other banks, will be looking to follow what PNB does. That is a very important factor for all of us to realize and understand. And whatever you do, people will look at you. When I say you, that means the entire workforce of Punjab National Bank are very important cog in the current banking space, who needs to look for the future, who needs to become leaders in their own way. Leadership doesn't require position. Kindly keep it in mind. केवल एमडी बनने से लीडर बनेंगे ऐसा नहीं है, या केवल जोनल मैनेजर बनने से लीडर बनेंगे ऐसा नहीं है. हर व्यक्ति अपने आप में लीडर है. अगर आप अपने घर में अपने घर का जो कामकाज सिस्टमेटिकली काम पूर्तता करते हुए ऑफिस में आके अपने व्यवहार को ठीक तरफ कर सकते हो, यू आर मैनेजिंग यूर सेल्फ, यू आर मैनेजिंग यूर हाउस, यू आर मैनेजिंग यूर एंटायर परिवार फैमिली मोर इफेक्टिवली. दैट इटसेल्फ इज अ लीडरशिप रोल. सो लीडरशिप रोल में अगर आप इस प्रकार के रोल में अपनी भूमिका अच्छी तरफ निभाते आए हैं, तो जो पोजीशन आपको मिलेंगे,
खोदा जो मिलेगी उसको निभाना बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए. इट इज द एटीट्यूड विच मैटर्स इन टर्म्स ऑफ द लीडरशिप क्वालिटी. सो व्हाट आई एक्सपेक्ट फ्रॉम ऑल ऑफ यू इज दैट एंटायर वर्क फोर्स ऑफ पंजाब नेशनल बैंक शुड बिकम लीडर्स इन देमसेल्व्स एंड लीड फ्रॉम द फ्रंट टू प्रोवाइड ए हेल्पिंग हैंड टू द अदर बैंक्स हु आर बिकमिंग पार्ट ऑफ आवर बैंक टू मेक दिस एंटिटी एज टॉप एंटिटी. नाउ वी लुक एट the challenges which would be in front of us. When I say challenge, challenge is always achievable. They are not showstoppers, they are not difficulties. Challenge kehne par uddesh yahi hoga ki hame us challenge ko paar karne ke liye uske bare mein jankari achhi taraf ho taki hum saksham roop mein usko paar karne ki prayatna karenge aur purv taiyari ke sath hum usko paar karenge. Isiliye hum challenge ko puri taraf avagat karane ki koshish karte hain. तो मर्जर की अगर हम देखते हैं तो तीन प्रकार की मुख्य रूप में चैलेंज है. एक है बिजनेस की इंटीग्रेशन जिसको अचीव करना आसान है. आसान इसलिए है कस्टमर को आज की बैंकिंग के व्यवहार के ज़माने में उनकी जो डिलीवरी ऑफ सर्विस इमीडिएटली होनी चाहिए समय के भीतर और उनको ज़्यादा तकलीफ ना हो बैंक के साथ अपनी व्यवहार करते हुए. और ये हम टेक्नोलॉजी के युग में निश्चित तो आराम से कर सकते हैं. केवल उनको अगर कोई ऋण की प्रस्ताव होगी उसको मंजूरी देने में विलंब न करते हुए अगर उनकी पूर्तता हम कर लेते हैं तो दिक्कत कोई नहीं होगा. अपनी रोज दैनंदिन व्यवहार करने के लिए वो तो बैंक में नहीं आएगा, वो तो चैनल के माध्यम से करेंगे या उनके रिप्रेजेंटेटिव आके बैंक में अपनी व्यवहार पूर्तता करेंगे. आजकल टेक्नोलॉजी की इतनी बढ़ोतरी हुई है, इम्प्रूवमेंट हुई है कि इवन LC खोलने के लिए भी अपने ऑफिस में बैठ के वो LC खोलने की रिक्वेस्ट टेक्नोलॉजी एप्लीकेशन के माध्यम से डाल सकते हैं, ऑफिस में आने की जरूरत नहीं है. तो इस प्रकार की सुविधा के साथ बिजनेस की इंटीग्रेशन करना जो पहली पार्ट है अपने इंटीग्रेशन में या मर्जर में, इतनी मुश्किल बात नहीं है. मुश्किल नहीं है इसका मतलब आसान नहीं है. मुश्किल नहीं है कहने का उद्देश्य अगर पूर्व तैयारी के साथ अगर हम अच्छी तरफ लोगों को कॉन्फिडेंस में लेंगे कस्टमर्स को तो ये किया जा सकता है. टेक्नोलॉजी का इंटीग्रेशन में डेफिनेटली चैलेंजेस आर देयर और हमें वेंडर के ऊपर निर्भर करना भी जरूरी है. लेकिन जितनी क्षमता हम अपने आप में रखेंगे और वेंडर की भूमिका को जितना कम करने की कोशिश करेंगे उतनी अच्छी सक्षम रूप में हम इंटीग्रेशन कर पाएंगे. इसका रीज़न ये होगा, मेरा अनुभव है, भले ही अनुभव 1% का ही होगा जो आज अपने सामने चैलेंज है, लेकिन अगर हम अपने लेवल में क्षमता रखते हैं इंटीग्रेशन करने में अपनी टीम के साथ, जो IT टीम है PNB की बहुत अच्छी टीम है, सक्षम टीम है, उनके पास कैपेबिलिटी है, केवल गाइडेंस की जरूरी है. अगर वो टीम सक्षम हो जाएंगे और बाकी दोनों बैंक से भी हम टीम को चुन के अपने आप उसमें सम्मिलित होते हुए अगर इंटीग्रेशन की काम करते हैं, वेंडर का तो डेफिनेटली हेल्प चाहिए, उनका मदद तो चाहिए, लेकिन वेंडर का ही डिपेंडेंसी में हम काम नहीं करेंगे. अगर ये हम निर्णय लेते हैं टेक्नोलॉजी का इंटीग्रेशन में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी. अब आती है तीसरी, दैट इज एम्प्लॉई इंटीग्रेशन विच रिक्वायर्स इमोशनल कनेक्ट. यू अग्री विथ मी दैट ह्यूमन माइंड cannot बी fixed इन ए फ्रेम. किसी फ्रेम के अंतर्गत व्यक्तिगत रूप में किसी के बिहेवियर को आप लॉक नहीं कर सकते हो. ये 4-5 प्रश्न पेपर में लिख के या चेक पॉइंट्स, इस चेक पॉइंट्स को टिक मार्क करके ह्यूमन बिहेवियर को आप अगर उम्मीद करते हो तो गलत होगा. तो ह्यूमन इंटीग्रेशन और एम्प्लॉय इंटीग्रेशन इज ए वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. इस इंटीग्रेशन में मुख्य भूमिका आप ही का होगा क्योंकि ये बड़े बैंक है और इस बैंक में आपकी संख्या भी ज़्यादा है और जहाँ भी दोनों बैंक की जो आपसे मिलने के लिए जब एकत्रित हो जाएंगे, काम करना शुरू करेंगे, आपकी तरफ देखेंगे, लीडरशिप के लिए आपकी तरफ देखेंगे, अपनी प्रतिक्रिया के लिए जब डेली एक्टिविटी बैंकिंग में होंगे. दैट इज द रीजन व्हाई आई इंडिकेटेड इन द बिगिनिंग दैट एवरी एम्प्लॉई ऑफ पंजाब नेशनल बैंक इज अ लीडर इन इट्स ओन सेल्फ. यू हैव टू क्रिएट द लीडरशिप रोल, दे लुक एट यू. सो इमोशनल इंटीग्रेशन क्रिएट करने के लिए भले ही अपने पास कुछ तरीके होंगे, ये तरीके केवल उस इंटीग्रेशन को आगे बढ़ाने के लिए कैटलिस्ट जैसा उपयोग होंगे, मगर वो अपने आप में वो तरीका सक्सेस नहीं पा सकते हैं. सक्सेस होगा जब आप लोग इमोशनली कॉन्टैक्ट हो जाएंगे उनके साथ अपनी बिहेवियर को ऑलमोस्ट एज इफ यू आर ऑल टुगेदर ये शुरू करते हैं. जिम्मेदारी निभाते समय, जिम्मेदारी देते समय या रिस्पॉन्सिबिलिटी को हम कार्व आउट करते समय टॉप मैनेजमेंट लेवल पे और मिडिल मैनेजमेंट लेवल पे हम कोशिश डेफिनेटली करेंगे सब लोगों को अपने आप में मौका मिले, अपने आप को अभिव्यक्त करने के लिए बैंकिंग के कामकाज में
अच्छी तरफ उनको मौका मिले ये हम निश्चित रूप में देखेंगे। लेकिन ये करने के बावजूद भी ये जो एम्प्लॉय इंटीग्रेशन भविष्य में एक कल्चर के रूप में अगर निर्माण होनी है तो उसमें मुख्य भूमिका आप ही लोगों को होगा, और हेड ऑफिस में आप बैठ के जो काम करते हैं विद इन द पंजाब नेशनल बैंक, आप ब्रांचेस में काम करने वाले सभी कर्मचारियों को या अधिकारियों को लीडर जैसा आप दिखेंगे। यहाँ उम्र की या कैडर की कोई कीमत नहीं है। यू पोजिशन ऑफ वर्किंग इन हेड ऑफिस इट सेल्फ एंटाइटल्स यू इन ए गाइडेंस रोल टू प्रोवाइड द गाइडेंस टू ऑल द एम्प्लॉइज वर्किंग इन फील्ड। और एक महत्वपूर्ण मुद्दा एक ध्यान में रखिए, ऑल ऑफ अस वर्किंग इन हेड ऑफिस इंक्लूडिंग मी आर कंट्रीब्यूटिंग टू द एक्सपेंडिचर साइड ऑफ द बैलेंस शीट। यू अग्री विथ मी? वी आर ऑल कंट्रीब्यूटिंग टूवर्ड्स द एक्सपेंडिचर साइड ऑफ द बैलेंस शीट। एंड हु आर कंट्रीब्यूटिंग फॉर द प्रॉफिट? दोज हु आर वर्किंग इन द ब्रांचेस। दैट मीन्स वी आर पिगी राइडिंग ऑन देम। आप ये ध्यान में रखिए, उनकी कंधे पर बैठ के हम उसको हकलना चाहते हैं, चलाना चाहते हैं और उनको भगाना चाहते हैं। अगर ये हकीकत होगी तो वी डोंट डिजर्व टू कैरी एरोगेंस, वी डोंट डिजर्व टू कैरी एनी एलिमेंट ऑफ सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स इंक्लूडिंग मी। वी आर सर्वाइविंग ओनली बिकॉज द ब्रांचेस आर कंट्रीब्यूटिंग फॉर द बिजनेस। अगर ये भावना अपनी कामकाज में डेली रखते हैं तो आपकी रोल इमीडिएटली बदल जाएगी। यू विल बिकम ए गाइड, यू विल बिकम ए कैटलिस्ट, क्योंकि न बल्कि उनको अपनी सैलरी को कमानी है, अपना भी सैलरी उनको कमाने होंगे। ब्रांच में काम करने वाला तो वो सैलरी अपनी सैलरी कमाएगा लेकिन अपनी भी सैलरी उसमें ऐड हो जाएंगे, तो वो कमाने के बाद तो प्रॉफिट मिलती है। तो जो व्यक्ति आपका भी सैलरी कवर करता है, कमाता है, उनके ऊपर आप रुबाब मत चलाइए, उनको गाइड के रूप में आप काम करिए, उनको मदद दीजिए। उनके पास नॉलेज की अभाव है, अनुभव की अभाव है और उनकी जो स्थिति में काम करते हैं वहाँ पर उनको प्रेशर है कस्टमर को सर्विस देने की, और इसके अलावा कुछ सोच नहीं सकता। लेकिन यहाँ बैठ के हम हर चीज़ सोच सकते हैं, उनको गाइडेंस कैसे देना है, अपने को टाइम मिलती है, कस्टमर अपने सामने कोई दबाव डालने के लिए बैठा नहीं है। और हमें यहाँ अधिकारियों की गाइडेंस आपको मिलती है, टॉप मैनेजमेंट की आपको डिस्कस करने की मौका मिलती है, किसी चीज़ को आपको निर्णय लेनी है, लेकिन उसी प्रकार की लग्जरी उनको नहीं है। उनको तो निर्णय तुरंत लेनी पड़ती है सामने कस्टमर के सामने। इसीलिए आप सब लोग ब्रांचेस में काम करने वाले अपने जितने भी एम्प्लॉई से उन लोगों को एक गाइड के रूप में आप अगर अपनी भूमिका को निभाएंगे तो डेफिनेटली इम्प्रूवमेंट होगी बिजनेस में। अब बात आती है हाल ही में अपनी बैंक में जो घटना घड़ी है, जो नीरव मोदी कांड के रूप में जो भी हुआ होगा आप ये समझिए एक एक्सीडेंट है, इट इज़ ए फोर्स मेजोर इंसिडेंट। अगर आप लीगल डॉक्यूमेंटेशन में अग्रीमेंट वगैरह आप देखते हैं उसमें एक शब्द लिखी जाती है फोर्स मेजोर इंसिडेंट, मतलब जिस इंसिडेंट को घटने के लिए अपने पर कोई देर वॉज नो व्हाट यू कॉल कंट्रोल ऑन आवर एंड, इट हैज हैपेंड। अगर बाढ़ आई है या भूकंप हुआ उसमें आपने क्या रोल है, और भूकंप होने के बाद सब लोग फिर वापस अपनी जनजीवन में आने की कोशिश करते हैं, बाढ़ के बाद भी कोशिश करते हैं, तो हम भी करनी चाहिए। हमें जो घटना घड़ी है भले ही कुछ व्यक्तिगत रूप में जिम्मेदार होंगे जिसका अगेंस्ट अपनी जो कार्य लीगल सिस्टम जो लेगा, लेकिन वो कार्य को ध्यान वो जो घटना घड़ी उसको ध्यान में रखते हुए अगर हम अपनी बैंकिंग को भूल जाते हैं तो फिर मुश्किल होगा, फिर हम वापस कैसे आएंगे अपनी जीवन में। जो लोग बाहर नॉर्मल प्रजा जिनकी इंटेलिजेंस इतना नहीं है वो भूकंप से पीड़ित होने के बाद जब इमीडिएटली वो अपनी नॉर्मल जीवन में इमीडिएटली आ सकते हैं, तो हमें भी बैंकिंग से इस बैंकिंग में जब हम ये प्राइड लेते हैं कि वी आर सेकेंड लार्जेस्ट बैंक इन द कंट्री, तो हमें ये जिम्मेदारी सामने है कि हमें पूर्व रूप में जैसा हम बैंकिंग करते आए हैं ये घटना घटने से पहले आज भी उसी को हमें आगे चलवानी पड़ेंगे। यहाँ कोई अगर बैंकिंग की व्यवहार में रिस्क न लेनी है तो बैंक में काम करने लायक नहीं रहेंगे हम। अगर कोई सोचते हैं कि सीनियर मैनेजमेंट या टॉप मैनेजमेंट में रिस्क नहीं ले रहे हैं तो आप मुझे गलत मत मानिए, सीनियर मैनेजमेंट में रहने के लायक नहीं रहेंगे। उसका रीज़न ये है कि आपको लायबिलिटी का बिजनेस करनी है तो स्केल वन स्केल टू काफ़ी है बैंक को चलाने के लिए, टेक्नोलॉजी पूरी तरफ सक्षम है और डिजिटलाइजेशन करने के बाद
अगर पूरी लायबिलिटी अपने को चलानी है बैंक में तो उसके लिए स्केल वन स्केल टू काफी है, स्केल थ्री के ऊपर कोई जरूरत ही नहीं है। क्या जरूरी है? टेक्नोलॉजी देख लेगा। असेट मैनेज करने के लिए जरूरी है, एडवांसेस को मैनेज करने के लिए जरूरी है, ऋण की मंजूरी करने के लिए अपने को सीनियर की व्यक्ति की जरूरी है। इसीलिए तो प्रमोशन लेते हैं, इसीलिए फिर अनुभव पाने के लिए अनेक जगह काम करते हैं, इसीलिए ट्रेनिंग लेने की कोशिश करते हैं अपनी स्किल सेट को डेवलप करने के लिए। इसके बावजूद भी अगर हम अपनी मानसिक स्थिति को रिस्क न लेने की स्थिति में रखते हैं तो फिर बैंक में आप नुकसान पहुंचा रहे हैं। आर्थिक स्थिति में जिस प्रकार अभी हम इकॉनमी में अपनी भूमिका निभानी है, अगर हम बैंक को आगे नहीं ले जाएंगे तो बहुत मुश्किल पड़ेगा। फिर हम वी बिकम इमीडिएटली रिडंडेंट इन द सिस्टम। यू लुक एट द मैक्रो लेवल, पंजाब नेशनल बैंक कैनॉट बी रिडंडेंट इन द बैंकिंग स्पेस। यू अग्री विथ मी? इट इज वन ऑफ द बिगेस्ट बैंक्स इन द कंट्री। सो एवरी टाइम बिकॉज ऑफ द इकोनॉमिक सिचुएशन पीएनबी हैज टू प्रूव इट्स एग्जिस्टेंस अगेन एंड अगेन। जब भी घटना घड़ी तब लोगों ने फिर कहा पीएनबी में बहुत तकलीफ हो गया, लॉस बहुत हुई है और ये उभर के नहीं आ पाएगा, लेकिन उभर के आए हैं आप लोग। इस प्रकार की घटना आज नहीं, भूतकाल में भी कभी घटना घड़ी होगी, लेकिन हर सिचुएशन से जब बैंक बाहर आई है, इस सिचुएशन से भी हमें बाहर आने ही पड़ेंगे। और न बाहर आना ही एक जिम्मेदारी हो गई, इसके अलावा और दो बैंकों को अपने को अपनानी है और तीनों मिलकर एक बहुत बड़ी बैंक बनानी है इकॉनमी में। So if this can happen only when every member of Punjab National Bank thinks positively, thinks that I can do it, thinks that nobody can stop us from reaching that destination. It is very important. And my appeal to the entire senior management, scale 3 and above, is that do not kill the instinct of taking risk in banking. Risk na lene par banking nahi hai. Agar hum deposit accept kar rahe hain, unko loan dene padenge. मैं एक एग्जाम्पल तौर पे देना चाहूँगा। अगर किसी ब्रांच मैनेजर ने ये कहता है साहब मुझे 100 करोड़ की डिपॉजिट मिल गई है, तो 100 करोड़ के डिपॉजिट के ऊपर ब्याज देने पड़ेंगे आपको, और उस ब्याज देने के लिए आपको लोन के माध्यम से कमाई करना पड़ेगा और लोन देने के लिए रिस्क लेने पड़ेंगे, तो मेरी उत्तर यही होगी कि 100 करोड़ अगर आपके पास सैंक्शन करने की क्षमता है तो डिपॉजिट एक्सेप्ट करो, नहीं तो मत एक्सेप्ट करो। आप ब्याज कहाँ से देंगे उनको? ब्याज के लिए तो कमाई करनी पड़ेंगे। और मेरे पास अगर मैं डिपॉजिट ला रहा हूँ, लोन देने की कैपेबिलिटी नहीं है, तो आई एम अनफिट टू इवन गार्नर डिपॉजिट। आई नीड टू डेवलप द कैपेबिलिटी ऑफ द क्वालिटी ऑफ लेंडिंग। लेंडिंग डजंट मीन ऐसा ही पैसा दे बैठे, अपने पास टूल्स अवेलेबल है। आजकल अगर जब हमने बैंकिंग शुरू किया था उससे कंपेयर करेंगे तो टेक्नोलॉजी का बहुत सहारा मिलती है। आज यू गॉट लॉट ऑफ टूल्स, दोज टूल्स वी कैन यूज and we can use as much as possible for taking a right decision, for undertaking the proper due diligence. This is a very important, that is why I said in the beginning, it is an inflecting point in the history of public sector space. We need to prove collectively our relevance in the economy. If you have seen since the last 20 years, the contribution of public sector space to the economy in terms of banking has dwindled from 75% to 65%. 10% हमने गवा बैठे हैं प्राइवेट सेक्टर बैंकिंग को, ये ठीक नहीं है। बिजनेस पाने के लिए जो लड़ना है दोनों मिलकर लड़ेंगे, कोई कभी जीत सकता है कोई कभी हार सकता है, लेकिन लगातार हारने की तो नहीं चलेगी, हमें कोशिश करने ही पड़ेंगे। इस कोशिश में जितने भी हमें अपने आप में तब्दीली लाने की ज़रूरत है, जो मर्जर के माध्यम से या टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करने के माध्यम से या और कोई रीज़न होगा, वो हम आगे सक्षम रूप में लेंगे और इसमें कोशिश करने की प्रयत्न करेंगे। माई वंस अगेन अपील टू ऑल ऑफ यू इज आई एम ओनली ए वन डे ओल्ड एम्प्लॉई ऑफ पंजाब नेशनल बैंक, बट आई कैरी इनफ एक्सपीरियंस ऑफ बैंकिंग हैविंग स्टार्टेड माई करियर इन 1985 टू लीड फ्रॉम द फ्रंट फॉर द एंटायर टीम ऑफ पब्लिक पंजाब नेशनल बैंक। आई ओनली नीड योर सपोर्ट। आप एक देखिए, किसी एक व्यक्तिगत रूप में बैंक को चला नहीं सकते। यू आर ऑल माई एक्सटेंडेड हैंड्स, मोर इंपॉर्टेंटली दोज हु आर वर्किंग इन हेड ऑफिस, बिकॉज ऑल द एम्प्लॉयज वर्किंग इन द ब्रांचेस लुक एट यू विथ एन अमाउंट ऑफ ग्रेस एंड गाइडेंस, एंटिसिपेटिंग गाइडेंस फ्रॉम यू, एंड यू आर द एक्सटेंडेड आर्म्स ऑफ द एंटायर टॉप मैनेजमेंट, वेदर इज एन MD और ED और जनरल मैनेजर और अदरवाइज, एंड यू पीपल नीड टू रेस्पॉन्ड इन यूनिशन without having any iota of doubt in terms of merger, in terms of updation of technology,
in terms of retaining our premier position in the banking space in the days to come, in the years to come. On this note, I once again wish you all the very best. I would like to repeat my first sentence. I am really privileged to head such a wonderful bank, which has got an enormous and checkered history in the banking space of our country. And I will definitely work hard, and I will be available to all of you 24/7, only with an objective of taking our bank to greater position. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you for showing us the road ahead, the challenges ahead, and also suggesting the solutions for the challenges. Friends, we, the 74,000 staff members force in Punjab National Bank, are blessed enough to have a new leader like Mr. Rao, who not only is aware about the challenges, but also is ready with the solutions. He understands the role of Punjab National Bank, and he tried to put that across to you. What important role are we going to play in the economy in the times to come? So let us take a pledge and vow and assure our new MD and CEO that we are there with renewed vigor and energy to work with you, jaise hum bolte hain, kandhe se kandha mila karke, and at whatever call, at whatever short call, we are always ready to respond to your call, sir. So can we assure our new MD and CEO that we are there with him in every thick and thin, and to face any challenge as one force? Say yes. And I think we should reassure our new leader, and we should congratulate ourselves for getting such a wonderful leader by giving a good round of applause to him. And thank you very much. Thank you, sir. And now for all of us, it's time to get down to our desk and work with renewed energy and vigor. Best of all to you. Thank you.